videos of. That should not be there. So anyway, we have done about the decimal representation of रैशनल नंबर्स. जो रैशनल नंबर्स हैं उनके डेसिमल रिप्रेजेंटेशन किस तरह के होते हैं. फर्स्ट इट इज टर्मिनेटिंग, सेकेंड इट इज नॉन टर्मिनेटिंग, and recurring. So these are the two types of decimal expression or decimal expansion which a rational number can have. Now terminating the numbers like say 1/2, 3/4, 7/5, say 61/100, like these numbers, they will have the decimal expansions as terminating. Whereas the numbers like 1/3, 2/7, or even if it is 5/6, these numbers, they have the decimal expansion as non-terminating and recurring. Recurring means the other word which I had told you, repeating. Repeating. So it will, either it will be recurring or it would be repeating. Now, second is about the irrational numbers. The decimal representation of irrational numbers. Now the decimal representation of irrational numbers, what type of will it have? It would be non-terminating and non-recurring, which you can also say non-repeating. It is one and the same thing whether you say it as non-recurring or non-repeating. So this is the decimal expansion of an irrational number. And examples would be under root 2, under root 3, under root 5, and so on. Even you can include pi in this. Or you can say the decimal expansions like this. The same example which I gave you in the previous class, 0.01001, 0001, and so on. Or if you want, you can say 0.243. Then you can say 2413, 24113, and so on. Now here also, if you see particular set of digits, they are not repeating. एक particular set repeat नहीं हो रहा है. जैसे यहाँ पे 243, उसके बाद 2413 हो गया. This one has been included, extra हो गया यहाँ. नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो 1 and 1, ये एक्स्ट्रा में आ गए. तो पर्टिकुलर एक फिक्स नंबर ऑफ डिजिट्स जो है वो रिपीट नहीं हो रही है. सो दिस विल बी कंसिडर्ड एज एग्जांपल्स फॉर नॉन टर्मिनेटिंग एंड नॉन रिकरिंग और यू कैन से इरेशनल नंबर्स. अब आपका एक क्वेश्चन जो आपके मन में हो रहा चल रहा होगा कि अंडर रूट 2, अंडर रूट 3, इन सब की वैल्यूज जो है ये किस तरह से डेसिमल्स में आएंगी.
So for that, let me just give you an example. Say we will calculate under root 2. Under root 2 ki value hum find out karte hain. You have done the square roots and you know very well how to find the square roots. Ab square root 16 agar main aapse kahun to aap kya karoge? 16 ke factors banaoge. 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2. You will form the pairs of two numbers and then you will take one from each and 4 is the square root of 16. यही किया है आप सबने. बड़ा नंबर होता है तो आप डिविजन मेथड पे जाते हो और डिविजन मेथड से भी आपने स्क्वेयर रूट फाइंड आउट किए. नाउ स्क्वेयर रूट ऑफ 2 वी विल फाइंड इट बाय यूजिंग द डिविजन मेथड. डिविजन मेथड को यूज करके हम स्क्वेयर रूट फाइंड आउट करेंगे. इज देयर एनीवन हु इज हैविंग एनी डाउट इन द डिविजन मेथड? किसी को कोई डिविजन मेथड स्क्वेयर रूट्स में कोई डाउट? नो सर. यस, no one speaking nor raising the hand, it means I will consider that there is no doubt at all. Aur videos aapke fir se band ho gaye hain sabke. Only one student is there whose video is on, rest all are off. To fir main ye class sirf usi bacche ke liye rakh leta hu, baakiyon ko bahar kar deta hu class se. I will start removing now. इसके बाद मैं बोलूंगा नहीं. आई विल स्टार्ट स्ट्रेट अवे रिमूविंग यू फ्रॉम द क्लास. नाउ स्क्वेयर रूट ऑफ 2. वी विल टेक इट लाइक दिस. अब क्योंकि 2 का स्क्वेयर रूट नहीं होता है, so what we will do, we will put a decimal and we are going to add zeros. और ये जो zeros आप add करोगे, make sure that they are in even numbers. Means ऐसे होने चाहिए जिनका pair बनता जाए. जैसे ये दो zeros का pair बन गया. Here one pair, here a pair, and here also a pair. So add zeros in pairs. और क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वेयर रूट स्क्वेयर नहीं है, तो इसमें आप जीरोस जितने चाहो उतने ऐड कर सकते हो. यू कैन जस्ट कीप ऑन एडिंग एज मेनी डिजिट्स यू नीड. लेकिन लेट अस कीप इट हियर ओनली अप टू 4 डिजिट्स. नाउ बिफोर द डेसिमल देयर इज ओनली 1 डिजिट. नाउ स्टार्ट डिवाइडिंग इट. अब आप इसको जैसे ही डिवाइड करना स्टार्ट करोगे, 2, 1 ones are 2, याद है ना डिविजन मेथड? और 1 ones are 1, सर 1 डिविजन मेथड में यही करते थे ना हम. यहां पे जो नंबर्स लेने से वो सेम होने चाहिए. अब यहां पे अगर आप 2 ले लेते हो, देन 2 टू ज 4, वो इससे बड़ा हो जाता है. इसलिए 1 × 1 एंड वी गेट 1 एंड आवर रिमाइंडर इज 1. हमारे पास रिमाइंडर क्या आ गया? 1 आ गया. साइड में मैं एक एग्जांपल और ले लेता हूं. से स्क्वेयर रूट ऑफ 15. इसमें भी जीरोस ऐड कर लेते हैं. लेट इट बी ओनली 4 जीरोस. नाउ हियर इट इज 15. तो 15 के लिए क्या करेंगे? विच नंबर यू आर गोइंग टू टेक? किस नंबर से डिवाइड करोगे? 3 × 3 = 9. So you get remainder as 6. Understood, na?
अब देखो क्या करना है, ये हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट है. आफ्टर दिस वी हैव अ डेसिमल, डेसिमल है हमारे पास, तो वो डेसिमल हम यहां लिखते हैं. डेसिमल के बाद जो जीरोस हैं उनमें से एक पेयर उसको नीचे कैरी कर लो, कैरी इट डाउन. जैसे ही हम इस पेयर को कैरी करेंगे वी गेट द नंबर हियर 100. हमारा क्या बन गया यहां पे 100. नाउ ये जो वन है हमारे पास, इसको हम इसमें वन में अगर ऐड करते हैं, ये हमने वन ये वाला लिया है. इफ वी ऐड दीज टू व्हाट वी गेट, टू. ये हमेशा हर क्वेश्चन में होगा. जैसे यहां पे थ्री आया, 15 के बाद डेसिमल है, डेसिमल लगा दिया. ये जो नेक्स्ट पेयर है वो हमने कैरी किया है यहां पे, और ये जो थ्री है उसको हम यहां ऐड करेंगे. सो 3 + 3 गिव्स यू 6. ये इस तरह से लिखना है. देन हियर वी आर हैविंग 2 नाउ. अब हमारे पास यहां क्या है, 2. टेक दिस 2. इसके साथ में हमें एक डिजिट ऐड करनी है. डिजिट कैन बी फ्रॉम 0 to 9, 0 से लेके 9 तक कोई भी डिजिट हो सकती है. एंड व्हेन वी विल ऐड अ डिजिट हियर, तो हमारा ये जो 2 है ये क्या बन जाएगा, 2-डिजिट नंबर बनेगा. इट विल बिकम अ 2-डिजिट नंबर, क्योंकि अगर आप 0 ऐड करोगे तो ये 20 बनेगा, 1 ऐड करोगे तो 21 होगा, 2 ऐड करोगे तो 22. If you add 3, it will become 23. If you add 4, it will become 24. तो इस तरह से हमें एक डिजिट यहाँ पे ऐड करनी है, और जो डिजिट हम ऐड करेंगे उसी डिजिट से इस नंबर को मल्टीप्लाई करना है. जैसे 0 ऐड करके 20 बनाया, तो इसको हम 0 से मल्टीप्लाई करेंगे. 1 ऐड करके 21 किया है, तो इसको 1 से मल्टीप्लाई करेंगे. 2 ऐड करके 22 बनाया, तो इसको हम 2 से मल्टीप्लाई. 3 ऐड करके 23, तो 3 से मल्टीप्लाई. 2 ऐड करके 4 बनाया, तो 4 से मल्टीप्लाई. अब मल्टीप्लाई जब आप करोगे तो आपको ये देखना है कि नंबर 100 या 100 से कम होना चाहिए. कौन सा हो सकता है सर? 24. 24 होगा. 24 लेते हो तो क्या आएगा, 96. और जैसे ही आप नेक्स्ट पे जाते हो, 25 × 5 वो हो जाता है 125, जो कि 100 से ग्रेटर है. तो इसलिए हम इसको नहीं लेंगे. वी आर गोइंग टू टेक दिस नंबर 24 × 4. तो अब आप क्या करोगे, 4 यहां लोगे और 4 यहां लिखेंगे, और ये 24 × 4 96 subtracted. अब जब हम इसको subtract करेंगे, we will have 4 as the remainder. 4 हमारे पास remainder होगा. Now the next pair of digits. अब जो next pair है zeros की, bring it down. और ये हमारा number क्या बन जाएगा, 400. अब यहां क्या करेंगे हम, हमारी जो नई डिजिट थी वो कौन सी थी, 4. इस 4 को यहां ऐड कर लेंगे. 24 + 4 क्या बना, 28. अप टू दिस एनी डाउट? नो सर. ओके. नो सर. नाउ नेक्स्ट, अब इसके बाद का जो स्टेप है वो क्या होगा, लेट मी जस्ट क्लीन दिस पार्ट. Sir, I think you have mistakenly, sir, minus sign before 400. That was just to indicate ki yahan 4 remainder aayega. This minus sign will not be there. Ab hamare paas yahan kya hai? 28. Ab jo humne yahan 2 ke saath kiya tha,
वो अब हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे किसके साथ, 28 के साथ। तो 28 के साथ हमें एक डिजिट ऐड करनी है और उसी डिजिट से इस नंबर को मल्टीप्लाई करना है और चेक करना है कि वो या तो 400 के इक्वल हो या 400 से कम होना चाहिए। सो इफ यू ऐड 1 इट बिकम्स 281 मल्टीप्लाइड बाय 1 इट विल गिव यू 281। इफ यू ऐड 2 इट बिकम्स 282 मल्टीप्लाई बाय 2। अब जब आप इसको 2 से मल्टीप्लाई करोगे यू विल गेट 564 विच इज ग्रेटर देन दिस 400। सो दिस इज द वन विच वी आर गोइंग टू टेक। तो हम क्या करेंगे, 1 यहां यूज करेंगे, 1 यहां यूज करेंगे एंड हियर वी आर गोइंग टू राइट 281। Now subtract these. If you are subtracting here, 911, you will get 119. अब इसके बाद जो next pair of zeros हैं, carry it down and your number becomes 11,900. अब आपका number है 11,900. So here this new digit 1, we will add it, we get 282. अब ये जो प्रोसेस हमने 228 के साथ किया था वो सेम प्रोसेस अब हमें किसके साथ करना है, 282 के साथ करना है। 282 add 1 it becomes 2821 multiply by 1 you get 2821। तो इस तरह से हमें रैंडमली चेक करना है। अब आप इसको सीरीज में अगर करते जाओगे ना 1 2 3 4 5 6 तो वो नहीं हो पाएगा, आप रैंडमली चेक करो इसको। से इफ यू टेक 4 एंड मल्टीप्लाई बाय 4 नाउ 4 4 16 वन कैरी 8 and 1 9 32 3 carried 11,296। अब क्या होगा जब आप 5 लोगे then 5 5s are 25 2 carried 10 plus 2 12 1 41 4 and 14 this is the product। और ये जो product है ये हमारे इस number से greater है। So we have to go with this part. We will add 4 here, add 4, and here we are going to write 11296 and subtract it. Now, because under root 2, it is an irrational number. So what will happen? This will keep on continuing. हर बार हमारे पास क्या होगा, एक नई डिजिट आएगी और पर्टिकुलर डिजिट्स रिपीट नहीं होंगे। अब जैसे यहां पे 4 यहां पे 1 अब इसके बाद 4 आ गया, अब आपके मन में होगा कि शायद क्या पता 1 आ जाए। अगर यहां पे 1 आ जाता है और उसके बाद फिर 4 आ जाए देन यू कैन से दैट इट इज समवेयर रिपीटिंग। बट इफ यू जस्ट चेक दिस हियर यू आर गोइंग टू गेट द रिमाइंडर एज 406 604 और ये जो नेक्स्ट पेयर है उसको हम कैरी कर लेते हैं। एंड हियर व्हाट यू विल डू, वी विल ऐड दिस न्यू डिजिट व्हिच इज देयर। यहां पे हमने 4 ऐड किया तो ये बन गया 2828। अब अगर 4 के बाद 1 आता है तो इसका मतलब है 28281 मल्टीप्लाई 1, यही नंबर हमारे पास आना चाहिए। लेकिन इसको अगर हम 2 के साथ चेक करते हैं देन व्हाट डू यू गेट, 4 6 5 6 and 5। अब ये नंबर भी इससे स्मॉलर है तो हम यहां 2 ले सकते हैं
just for your confusion, you can check it with 3. 3 के साथ आप check करोगे, your number will be greater, आपका number बड़ा हो जाएगा. So you will have to go with 2 only. यहाँ 2 आएगा, and you will have this digit 5 6 5 6 4. तो यहां आपने देखा कि 4 1 4 रिपीट हुआ, लेकिन उसके बाद क्या आ गया, 2. अब जब इसको आगे और करोगे तो नई डिजिट आ जाएगी. हर बार डिजिट चेंज होती जाएंगी, लेकिन रिपीटेशन जो होना चाहिए पर्टिकुलर सेट का, दैट विल नेवर हैपन. सो इन दिस वे यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ स्क्वायर रूट 2. और स्क्वायर रूट 2 की नहीं, किसी भी स्क्वायर रूट, किसी भी वैल्यू जो है फाइंड आउट कर सकते हो. यू कैन फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ एनी नंबर यूजिंग दिस मेथड. Any doubt in this method? You may ask. No, sir. No, sir. So same way you can complete this square root of 15 also. अब यहाँ मैंने जैसे 4 digits तक find out किया है. I have taken 4 digits after the decimal. आप 15 का स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना ओनली अप टू 2 डिजिट्स. सिर्फ 2 डिजिट्स तक फाइंड आउट करो, इट इज एनफ. सेम वे यू कैन गो विद द अदर्स आल्सो. चलो एज अ होमवर्क आप एक काम करना, यू जस्ट फाइंड आउट अंडर रूट 3 एंड अंडर रूट 5, ओनली दीज 2. इन दो की वैल्यूज एज अ होमवर्क यू हैव टू फाइंड.